खांसी का सिरप हमारे बच्चों के लिए खतरनाक हो सकता है। पिछले 3 सालों में इंडिया और पाकिस्तान में कफ सिरप कई बच्चों के गुर्दे फेल कर चुके हैं और बहुत से बच्चे तो अपनी जान से गए। अदारे मुतअद्दिद बार अलर्ट्स जारी कर चुके हैं और बहुत से सिरप्स को बैन किया जा चुका है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन अल्टीमेटम दे चुका है कि 4 साल से कम उम्र के बच्चों को खुद से कभी भी खांसी का सिरप मत दें। और सबसे अहम बात तो यह है कि हर खांसी एक जैसी भी नहीं होती। अगर आपके बच्चे को खुशक खांसी है और आपने उसे बलगम वाली खांसी का सिरप दे दिया तो आप उसे सीरियस इन्फेक्शन की तरफ ले जा रहे हैं और यह इन्फेक्शन दमा तक जा सकती है। हमेशा डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के मुताबिक बच्चों को खांसी का सिरप दें। अगर आपका बच्चा 1 साल से बड़ा है तो थोड़ा सा शहद पानी में डालकर खांसी के लिए सबसे मुफीद ग़िज़ा है। एक और अहम बात, हर खांसी बुरी भी नहीं होती। याद रखें, खांसी बॉडी का प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है।